ये जो पौधा आप देख रहे हैं वीडियो में, इस पौधे के माध्यम से कैसे गले की खराश को दूर कर सकते हैं। वैसे तो आप पहचान गए होंगे ये पौधा किस चीज़ का है, कमेंट्स के माध्यम से बताएं ज़रूर। ये आंवले का पौधा है। जी हाँ, तो आंवला एक कमाल की औषधि है। आइए जानते हैं आज के इस वीडियो में कि गले की खराश है तो कैसे उससे राहत पाएंगे। बदलते मौसम के साथ साथ बीमारियां लगी रहती हैं, कभी बुखार तो कभी सर्दी खांसी और गले में खराश। अगर आप भी गले में खराश से परेशान हैं तो आंवला एक कारगर घरेलू उपाय साबित होगा आपके लिए। आप आंवले के रस का काढ़ा बना करके उसका सेवन कर सकते हैं। आंवले की तरह ही आंवला रस के फायदे भी होते हैं। आंवले में एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल, एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो बुखार या गले की खराश में मददगार साबित हो सकते हैं। अभी तक इसका कोई खास प्रमाण सामने नहीं आया है, लेकिन कई लोग आंवले को गले में खराश के वक्त उपयोग करते हैं और उनको लाभ होता है। तो आइए जान लेते हैं कि इसको अपनाने के लिए, यानी कि इस उपाय को करने के लिए आपको क्या क्या आवश्यक सामग्री चाहिए होगी। 1 कप आंवला का रस चाहिए होगा, बारीक काट करके आपको अदरक रख लेना है और 1 चम्मच ही शहद लेना है। बनाने और उपयोग करने की विधि जानिए। आंवले के जूस में बारीक कटा हुआ आपको अदरक और 1 चम्मच शहद मिला लेना है अच्छे से। इन तीनों को आपको अच्छे से मिलाना है, फिर इसे आपको सिरप की तरह से सेवन करना है। इससे गले में रोक सकें जितनी देर, थोड़ा देर अगर रोक सकें तो और अच्छी बात है। गले में होल्ड करके और फिर आराम से इसका सेवन करें। इससे गले की खराश आपकी दूर हो जाएगी। गले की खराश को दूर करने के लिए एक और छोटा सा उपाय कर सकते हैं, नमक पानी से गरारे कर सकते हैं। इससे भी आपको गले की खराश से राहत मिलेगी। काली मिर्च और गुड़ का सेवन भी आपके लिए लाभकारी होगा, या लौंग मुख में रखेंगे तो भी गले की खराश से राहत मिलेगी। तो ये आज की वीडियो रही आप सभी के लिए, जो कि गले की खराश को दूर करने से रिलेटेड रही। आंवले के बहुत सारे फायदे हैं। इसमें तो हमने आपको सिर्फ गले की खराश के बारे में बताया, लेकिन इसकी कितनी मात्रा होनी चाहिए, किन किन बीमारियों में फायदेमंद है और कैसे कैसे इसका इस्तेमाल करना चाहिए किस बीमारी में, पूर्णतः 100% जानकारी के लिए इसी चैनल पर पड़े हुए एपिसोड आंवला के फायदे और नुकसान जरूर देखें। अब आप कहेंगे ये एपिसोड मिलेगा कहाँ, तो प्लेलिस्ट में जाइए, उसमें प्लेलिस्ट बनी हुई है आंवला के फायदे और नुकसान, उसमें पूर्णतः आंवला के बारे में बताया हुआ है। अन्यथा हम आपके लिए एंड स्क्रीन पर भी लगा देंगे, जहाँ से आपको आसानी से इस वीडियो के अंत में वीडियो मिल जानी है, आपको टाइम नहीं लगेगा। उससे फायदा क्या होगा, वीडियो वो थोड़ी लेंथी है, यानी कि 20 से 26 मिनट के आसपास की वीडियो है, लेकिन आंवला के संबंध में 100% आपको नॉलेज हो जाएगी कि क्या नुकसान होते हैं इसके, क्या फायदे होते हैं, किन लोगों को इसका इस्तेमाल करना चाहिए और किन लोगों को इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। ये जानने के बाद जब आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो आपके लिए और बेस्ट औषधि के रूप में ये कार्य करेगी। तो जरूर देखें वो वीडियो ताकि आपको फायदा हो। ये आज की वीडियो रही। ऐसी ही नॉलेजफुल वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाएं और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि नई वीडियोज आप सभी को सबसे पहले मिले। लाइक कीजिए वीडियो अगर आप सभी को पसंद आया, शेयर कीजिए उन लोगों के साथ जिनको इसकी ज़रूरत है, और कमेंट कीजिए आपके मन में कोई भी सेहत संबंधी सवाल हैं तो हम आने वाले दिनों में उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियोज जरूर बनाएंगे। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। विदा लेते हैं इस एपिसोड से, जुड़ेंगे नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।